नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक। आपके साथ मैं हूं सईद अंसारी। दिल्ली वालों का दम घुट रहा है। जहरीले धुएं ने दिल्ली को गैस चैम्बर में तब्दील कर दिया है। सुबह से लेकर शाम तक और देर रात तक दिल्ली के आसमान पर धूल और धुएं का गुबार छाया हुआ है। लोगों के लिए दिल्ली में सांस लेना मुश्किल हो रहा है। सवाल यह है कि दिल्ली को गैस चैम्बर में बदलने वाला गुनहगार कौन है? गैस चैम्बर में तब्दील हुई दिल्ली। दिल्ली में हेल्थ इमरजेंसी जैसे हालात। धूल और प्रदूषित धुएं की चादर में लिपटी दिल्ली वालों को प्रदूषण से बचाओ। सुबह दिल्ली वालों ने जब आंखें खोली तो बाहर का कुछ ऐसा नजारा देखकर लगा कि राजधानी में मौसम से पहले कोहरे ने दस्तक दे दी। लेकिन वक्त निकलने के साथ ही यह साफ हो गया कि कोहरे की शक्ल में यह धूल और प्रदूषित धुएं की चादर है जो दिल्ली वालों की सेहत का इम्तिहान लेने आई है। झंडेवालान इलाके में सुबह करीब 7 बजे कुछ ऐसा नजारा था। स्ट्रीट लाइटें जली हुई थीं और चारों तरफ गहरा स्मॉग। आधे घंटे बाद जब हम मंडी हाउस पहुंचे तो यहाँ का भी सूरत हाल कुछ ऐसा ही नजर आया। लोग दफ्तर के लिए घरों से निकल चुके थे। लुटियन दिल्ली की इन तस्वीरों को देखकर दिसंबर के आखिरी दिनों का एहसास हो रहा था। तस्वीरें अलग अलग जगहों की और अलग अलग वक्त की जरूर हैं, लेकिन तीनों जगह का मंजर एक जैसा है। दिल्ली ने प्रदूषित धुएं का चोला ओढ़ रखा है। प्रदूषण ने दिल्ली वालों का गला घोंट रखा है। ऐसे माहौल में लोगों के लिए सांस लेना मुश्किल हो रहा है। लोग आंखों में जलन की शिकायत भी कर रहे हैं। आंखों में जलन हो रही सर इससे, और सांस लेने में थोड़ा सा दिक्कत तो होती है। बीपी हाई हो जाता है इससे। बस ये 3 चीजें दिक्कत करता है। सांस लेने में दिक्कत आ रही है, आंखों में जलन हो रही है। इतनी गाड़ियां हो गई हैं कि धुआं ही धुआं हो रहा है, कोई सोल्यूशन नहीं है। अगर हम शाम को जाते हैं तो हमारे मतलब अगर हम साफ करते हैं अपने मुंह की नाक की तो हमारे नाक से मतलब धुएं निकल रहे हैं काले काले। ये पोजीशन होती जा रही है। दिल्ली में अति व्यस्त आईएसबीटी इलाके में रिंग रोड को स्मॉग ने इस कदर ढक रखा था कि दोपहर 12 बजे तक सामान्य स्थिति बहाल नहीं हो पाई थी। दिल्ली इस वक्त सांस का आपातकाल झेल रही है। हम मौजूद हैं रिंग रोड में और वक्त हो गया है 12 बजे के आसपास। तस्वीरें आपको दिखाते हैं। रोजाना की तरह यहाँ पर ट्रैफिक जाम तो है ही, लेकिन किस तरह से प्रदूषण ने इस पूरे इलाके को अपनी कैद में ले लिया है, ये हैरान करने लायक है। आज घर से बाहर जो भी निकल रहा है वो या तो मास्क लगाए हुए है या फिर वो सांस लेने में तकलीफ महसूस कर रहा है। अब हाल देखिए इस इलाके का, ऐसा लग रहा है जैसे कि अब तक यहाँ पर सूरज निकला ही नहीं है। साफ है दिल्ली का हाल बुरा है। आखिर इन हवाओं में जहर किसने घोला? दिल्ली वालों को इस जहर से बचाने के लिए क्या कर रही है सरकार? सांसों के आपातकाल से कब तक मिल पाएगी मुक्ति? क्या किसी के पास है इसका जवाब? चिराग गोठी, रवीश पाल सिंह और शुभम गुप्ता के साथ पंकज जैन, दिल्ली आज तक। कोई दिल्ली को हेल्थ को खराब बता रहा है, दिल्ली में गैस चैम्बर की बात कर रहा है, तो कोई दिल्ली में हेल्थ इमरजेंसी जैसी स्थिति बता रहा है। दिल्ली में वायु प्रदूषण का इतना स्तर अपने खतरनाक स्तर पर पहुंच चुका है, दिल्ली सरकार को कल प्राइमरी स्कूल बंद करने के आदेश देने पड़े हैं। दिल्ली के स्कूल्स में आउटडोर एक्टिविटीज पर भी रोक लगा दी गई है। लेकिन सवाल यही है कि इस स्थिति का जिम्मेदार कौन है, गुनहगार कौन है? दिल्ली में प्रदूषण के हालात कितने खतरनाक हैं उसका ये सबसे बड़ा सबूत है। सीआईएसएफ के जवान मास्क लगाकर ड्यूटी कर रहे हैं। दिल्ली में खतरनाक हवा को देखते हुए सीआईएसएफ अपने 16,000 जवानों को मास्क बांट रही है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने खुद ट्वीट कर कहा है कि दिल्ली गैस चैम्बर बन चुकी है। केजरीवाल ने अपने शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया से स्कूलों को कुछ दिनों के लिए बंद रखने का भी सुझाव दिया और शाम होते होते इसका ऐलान भी हो गया। दिल्ली में कल प्राइमरी क्लासेस बंद रहेंगी। उनको बंद करने के निर्देश दिए जा रहे हैं, प्राइमरी क्लासेस तक के, 5th तक के। तो कल बंद रहेंगे,
लेकिन हर घंटे स्थिति पे नजर रखी जा रही है। रात को भी देखेंगे, कल सुबह से लेकर शाम तक, दोपहर तक देखेंगे। जरूरत पड़ी तो फिर इसको परसों के लिए भी एक्सटेंड करेंगे, लेकिन अभी कल के लिए है कि प्राइमरी स्कूल सभी बंद रहेंगे। उधर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की नजर में दिल्ली में हेल्थ इमरजेंसी जैसे हालात हैं। सीएम केजरीवाल को चिट्ठी भेजकर आईएमए ने स्कूलों में आउटडोर स्पोर्ट्स और दूसरी आउटडोर गतिविधियों को तुरंत बंद करने की सलाह दी है। दिल्ली सरकार ने इस सुझाव को भी मान लिया है। जो अभी तक के रिसर्च हैं, अभी तक के एनालिसिस हैं, वो यही कहते हैं कि अगर सीवियर लेवल टच करता है तो उसके बावजूद 48 घंटे और नजर रखने की जरूरत है। हाई उस वक्त हो सकता है हवा का रुख बदले या कोई पार्टिकल का कैरेक्टर चेंज हो, इन सब चीजों पे नजर रख रहे हैं। और जरूरत पड़ी तो जो ग्रेडेड एक्शन प्लान है वो भी प्रपोज रूप से तैयार है हमारे पास में। इस बीच एनजीटी ने प्रदूषण को लेकर दिल्ली सरकार को खूब फटकार लगाई है। दिल्ली सरकार से एनजीटी ने सवाल किया, क्या आपको अंदाजा भी है कि बच्चे सांस भी नहीं ले पा रहे हैं? अब तक आपने हेलीकॉप्टर से पानी का छिड़काव क्यों नहीं किया? क्या हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल सिर्फ वीवीआईपी कर सकते हैं? दिल्ली चूंकि लैंडलॉक स्टेट है तो एडजॉइनिंग जो सिटीज हैं, जो शहर हैं, जो दिल्ली के किनारे बसे हुए हैं, जब तक उधर की जो पॉल्यूशन, जो मैसिव पॉल्यूशन करके जो हवा उधर से जो इधर आ रही है, 100% जब तक उसको हम लोग चेक करने की पोजीशन में न आ जाएंगे, ये स्थिति बनी रहेगी। दिल्ली सरकार का कहना काफी हद तक सही है। दिल्ली के आसपास हरियाणा, यूपी, पंजाब में पराली जलाने पर अब तक रोक नहीं लग पाई है। अंबाला के इन जले खेतों की तस्वीर देखिए। दिल्ली के हालात के लिए काफी हद तक ये जिम्मेदार है, लेकिन यहाँ के किसान अभी भी इसे बंद करने को तैयार नहीं। परेशानी को अभी लगी होनी से जी, ये तो 10-20 साल से जलाते आ रहे हैं। ये सरकार को ज्यादा परेशानी लगी से होना। कष्ट होता है इसे जलाने में, काफी टाइम लगता है, गर्मी में खड़ा होना पड़ता है, पर मजबूरी हमें भी, या तो सरकार कोई मशीन दे। अगर हम अपनी तरफ से खर्चा करें, मशीन लाएं, बचता तो हमें पहले ही कुछ नहीं है। ऐसी बात नहीं कि इस संकट का असर इन पर नहीं। 5 शहरों की 5 तस्वीरें सामने हैं। दिल्ली, अंबाला, फतेहाबाद, सिरसा, करनाल, हर शहर प्रदूषित धुएं की चादर में लिपटा हुआ। सवाल उठता है कि इस धुएं से निपटने के लिए दिल्ली के पास क्या प्लान है? दिवाली में आतिशबाजी पर रोक लगाकर सुप्रीम कोर्ट ने देख लिया। अब आगे क्या होगा? क्या ऑड इवन फॉर्मूला फिर लागू होगा? क्या हवा का रुख बदलने का इंतजार किया जाएगा? तब तक क्या यूं ही घुटती रहेगी दिल्ली? अंबाला से कमलप्रीत और दिल्ली से पूनम शर्मा और पंकज जैन के साथ आज तक ब्यूरो। नोटबंदी के कल 1 साल पूरे हो जाएंगे और इसके ठीक एक दिन पहले एनआईए ने 36,34,78,500 की पुरानी करेंसी बरामद की। करेंसी के साथ एनआईए ने 9 लोगों को गिरफ्तार किया। कश्मीर घाटी में टेरर फंडिंग की जांच के सिलसिले में एनआईए को यह बहुत बड़ी कामयाबी मिली। जांच के दौरान एनआईए को यह पता चला कि आतंकवादियों को पैसे से मदद करने वाली संस्थाओं और अलगाववादियों के पास अभी भी चलन से बाहर किए गए 500 और 1000 के पुराने नोट मौजूद हैं। एनआईए ने जब जांच तेज की तो पुराने नोटों का सुराग भी मिल गया। एनआईए की टीम ने दिल्ली के कनॉट प्लेस के पास जय सिंह रोड पर गैंग को इंटरसेप्ट किया। ये लोग 4 लग्जरी गाड़ियों में 28 कार्टन नोट भरकर ले जा रहे थे। जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों के खिलाफ जारी ऑपरेशन ऑल आउट में कल सुरक्षा बलों ने सीधे आतंकवाद के आका पर कड़ी चोट की। पुलवामा में बीती रात एनकाउंटर में सुरक्षा बलों के जवानों ने मौलाना मसूद अजहर के तलहा को मार गिराया। चार चेहरे हैं, इनमें से इस चेहरे को गौर से देखिए। यह आतंक के आका और जैश मोहम्मद के सरगना अजहर मसूद का भांजा है, जिसे आतंक की दुनिया में अबू तलहा के नाम से जाना जाता था। तलहा को सोमवार रात सेना ने पुलवामा के अगलर कांडी इलाके में एक मुठभेड़ में मार गिराया। एनकाउंटर में उसके 2 साथी जैश का डिविजनल कमांडर मोहम्मद भाई और वसीम भी मारा गया। जो भी वहाँ आतंकवाद में इन्वॉल्व है उसको हम जल्दी से जल्दी न्यूट्रलाइज कर सकें, और अगर कोई मौलाना मसूद का नेफ्यू है या कोई भी है, हमें तो आतंकवाद से को ख़त्म करने से मकसद है, चाहे वो किसी मजहब का हो।
इन आतंकियों ने पिछले दिनों कांस्टेबल अब्दुल सलाम को राजपुरा में मार दिया था। पुलिस ने आतंकियों के पास से M4 कार्बाइन बरामद की है, जिसका इस्तेमाल नाटो और पाकिस्तान की स्पेशल फोर्स करती है। सेना का दावा है कि आतंकियों को ये हथियार पाकिस्तानी सेना ने मुहैया कराया है। US made weapon presently with a lot of armies in the NATO, and it's also with the special forces of Pakistan Army, and so we have reason to believe that this particular weapon was given by the Pak Army to the JEM cadres. आतंकियों से मुठभेड़ में भारतीय सेना के जवान ब्रह्मपाल सिंह शहीद हो गए। 30 साल के शहीद जवान को श्रीनगर में पूरे सैनिक सम्मान के साथ विदाई दी गई। बुलंदशहर के शौजाना रानी गांव के सिपाही ब्रह्मपाल सिंह 2004 में सेना में भर्ती हुए थे। उधर अबू तलहा के सफाए से दहशतगर्दों के कुनबे में बेचैनी और तिलमिलाहट है। जैश ए मोहम्मद के चीफ अजहर मसूद बदले की गीदड़ भभकी दे रहा है। शुजाउल हक और अशरफ वानी के साथ आज तक ब्यूरो। एक तरफ आज दिल्ली में स्मॉग का संकट सुर्खियों में है, तो दूसरी तरफ नोटबंदी पर कांग्रेस और बीजेपी की नोकझोंक चर्चा में रही। आज कांग्रेस से पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने मोर्चा संभाला, तो सरकार से इसका जवाब खुद वित्त मंत्री अरुण जेटली ने दिया। Demonetization has proved to be mere bluster to reap political dividends, while the real offenders have escaped. I repeat, as I stated in Parliament, this was organized loot and legalized plunder. लूट तो वो होती है जो 2G में हुई, जो कॉमनवेल्थ गेम्स के कॉन्ट्रैक्ट्स में हुई, जो कोल ब्लॉक के एलोकेशंस में हुई, और इसलिए मुझे लगता है कि एथिक्स के मामले में भी कांग्रेस का और हमारा दृष्टिकोण बिल्कुल एक दूसरे से अलग है। Their primary object is to serve the family, and our primary object is to serve the nation. लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।